बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं अपने बॉम्बे किचन के चैनल पे आप लोग सबको खुश आमदीद कहती हूँ, इस दुआ के साथ और इस उम्मीद के साथ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। अल्लाह पाक आप सबको और हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम आमीन। आज मैं एक और रेसिपी लेकर आई हूँ जो है चिकन जलफ्रेजी। उसकी रेसिपी मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, वो मेरे तरीके से मैं बना रही हूँ। तो इसके लिए जिन चीज़ों की मुझे ज़रूरत है वो ये हैं। चिकन ले लिया मैंने बोनलेस, उसको मैंने इस तरह काट लिया है स्ट्रिप्स में, ठीक है। ये मैंने हाफ़ के जी लिया है। धनिया पाउडर, चीनी, लाल मिर्च पिसी हुई, काली मिर्च, केचप, गरम मसाला, नमक, हल्दी और लहसुन अदरक का पेस्ट, 2 अंडे, जर्दे का रंग, और मैंने वेजिटेबल्स में लिया है टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च। टमाटर को मैंने सीडलेस कर लिया है और इस तरह काट लिया है। अब मैं आपसे मिलती हूँ इसकी तैयारी पर। अब ये मैंने 2 अंडे ले लिए हैं, इसमें मैं डालूँगी जर्दे का रंग थोड़ा सा कलर के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लैक पेपर, काली मिर्च पिसी हुई डालूँगी, नमक, और इसको अच्छी तरह बीट करके और इसको हम जो है अंडा बना लेंगे। अंडा मैंने बीट कर लिया है, अब मैं ये बना लूँगी। अब ये अंडा बनाकर मैं निकाल लूँगी इसको। फिर जो है हम आगे के प्रोसेस पर आ गए। इसमें वो अंडा बना के निकाल लिया है। अब इसी में मैं ऑयल और थोड़ा सा डालूंगी और उसमें मैं अपनी चिकन को पहले सौते कर दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लहसुन अदरक का पेस्ट 2 चाय के चम्मच, नमक हस्बे ज़रूरत, लाल मिर्च हस्बे ज़रूरत, काली मिर्च पिसी हुई हस्बे ज़रूरत, हल्दी हस्बे ज़रूरत, धनिया पाउडर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1 टेबल स्पून। और अब मैं इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसको अच्छी तरह से भूनूंगी ताकि इसका कलर चेंज हो जाए और मसाला भी भून जाए साथ साथ। फिर मैं आपसे मिलती हूँ इसके और इंग्रेडिएंट्स जब डालूंगी, तब मैं पहले इसकी भुनाई कर लूँ, फिर मैं गरम मसाला इसमें बाद में शामिल करूँगी। अब ये देखिए इस कंडीशन में आ गया है, भुनाई हो गई इसकी ऑलमोस्ट। अब मैं इसमें शामिल करूँगी पिसा हुआ गरम मसाला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थोड़ी सी चीनी, और शामिल करूँगी मैं इस पर केचप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1/2 कप। और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके इसकी भुनाई करूँगी और थोड़ी देर के लिए इसको हल्की आंच पर ढककर पकने दूँगी ताकि ये थोड़ी सी चिकन वगैरह जो है अगर थोड़ा सा कच्ची है तो वो टेंडर हो जाए। मैं इसको थोड़ा सा ढक दूँगी। इसको मैं हल्की थोड़ा सा ढक देती हूँ। फिर इसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप है, अब जो है मैंने वो मसाला भून गया था, मैंने निकाल लिया एक प्लेट के अंदर। अब मैंने एक और पैन रखा है जिसमें वेजिटेबल्स डालूंगी। पहले शिमला मिर्च डालेंगे और प्याज डालेंगे बिस्मिल्लाह। इसको थोड़ा सा सौते करेंगे, फिर वो पूरी चिकन जो मैंने मसाला बना कर रखा हुआ है वो हम ऐड करेंगे।
आप अपनी जो है सब्जियां वगैरह जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह मिक्स करके फिर मैं इसमें अब मैं इसमें ये सौटे हो गई है। अब मैं इसमें ये शामिल कर दूँगी चिकन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। और इसमें मैं शामिल कर दूँगी टमाटर जो मैंने इस काट के रखे थे ये, और इसमें अंडे शामिल कर दूँगी जो मैंने बना कर रखे थे और जो मैंने कटिंग कर लिए थे अंडे। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके फिर मैं आपसे मिलती हूँ फाइनल लुक पर। चिकन जलफ्रेजी की फ़ाइनल लुक है। इसको मैंने बॉइल्ड राइस के साथ सर्व किया है। आप उसको सब वेजिटेबल राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में मुझे याद रखिएगा। फिर आऊँगी एक और नई रेसिपी लेकर, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।